May the grace of God and peace be with you all, my brothers and sisters. Bless and honors and praise and glorify the Lord Almighty, who is and who is to come, and who is our King of heaven and King of earth, King of glory, King of the universe, the Lord Jesus Christ. And he called us into his kingdom he has called us into glorify his and worship his name and be his witness. That we stand witness, we bear witness for his kingdom. We stand witness for the Lord Jesus Christ, who is and who is to come, and who is almighty and grace sufficient, since love is forever for his children's lot, and he's merciful, gracious Father. We will worship the Lord. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are my God. You altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. O Lord, my God, my Savior, Lord, blessed is Almighty God. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are my God. King of all days, so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for the love's sake became you poor. And here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are my God. You altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. O Lord, my God, my Savior, Lord, we bless your name and praise your name. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are my God. You altogether worthy, altogether lovely, altogether wonderful to me. I never know how much is cost to see my sins upon that cross. I will never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you are my God. You altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. O Lord, my God, my Savior God, we bless your name, praise you all. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are my God. You altogether lovely, altogether worthy,
altogether wonderful to me. O Lord, O God, my Savior, Lord, we bless your name and praise your name. Thank you, Heavenly Father. All the honors and praises you, O Lord Jesus Christ. We give you honors and glorify name. Thank you, Father, for this time. खुदावन में आप सबकी सलामती। अभी हमें मुस्कान ने ज्वाइन किया, हम उनसे कहेंगे कि वो खुदावन की प्रसन्नता में कोई गीत गाएं। उससे पहले वो गीत गाएं, पास्टर रशीद हमारे साथ हैं, हम उनसे कहेंगे कि वो आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, इस मौके के लिए खुदावन की शुक्रगुजारी की दुआ करें। हेलो, आप लोगों को आवाज आ रही है? मैं जनाबे आला विक तो दस अड़ी मेरे हम अपने सर को झुकाएं, हम दुआ करेंगे। कदूस के आसमाने बाप, मैं दिल और दिल करेंगे से आपका शुक्र अदा करते हैं खुदा कि आपने फिर से हमें एक दफा मौका आपका म्यूट हो गया मुस्कान। आपका माइक म्यूट हो गया बेटा, माइक अनम्यूट करें। यूनिका, आपका माइक म्यूट हो गया। खुदा, हम तेरे शुक्रगुजारी करते हैं, नाम को इज्जत और जलाल देते हैं कि तुमने उन्हें एक दफा फिर से हमें मौका फराहम किया ताकि हम तेरे नाम को जलाल, तेरे नाम की तमगी, तो तेरे नाम की सताश करने वाले बने हैं खुदा। ऐ खुदा, जितने लोग तुम पे ऑनलाइन हो चुके हैं खुदा, इन सब के लिए शुक्रगुजारी की दुआ मांगते हैं खुदा। इन सबको चूज, सबको बड़ी बरकत दे खुदा, इन सबको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहे खुदा। प्रसिद्ध करने वालों को छुए खुदा, कलाम करने वाले को छुए खुदा, जो जो तेरे ऑनलाइन हो रहा है खुदा, उन सबको छू खुदा। जितनी जिंदगी ऑनलाइन है खुदा, उनको बरकत दे खुदा, उनको छूना बड़ी बरकत देना। यीशु मसीह के नाम के आमीन। अमीन अमीन। अभी हमारे साथ मुस्कान है, मुस्कान है, आप वर्शिप करें आप लोग। यूनिका, मैं आपको सलामती हो, खुदावन के हम वर्शिप करेंगे, खुदावन के नाम को इज्जत और जलाल देंगे। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। रब साडा जोरे है ते नाले साडी ओ सतिया विच जेड़ा साड़ा
Praise the God. खुदावंद ही हमारी पनाह है, खुदावंद ही हमारा किला है, वही हमारी मजबूत चट्टान है, वही हमारा हमें अपने परों के नीचे छुपाने वाला है। उसके अलावा और कोई मजबूत चट्टान नहीं है, वही फोर्ट्रेस है, वही एक आर्मी शील्ड है जिसके अंदर हम पनाह लेते हैं और उस तक कोई किसी की रसाई नहीं हो सकती, कोई दुश्मन हम पे वार नहीं कर सकता और शैतान भी, यहाँ तक कि शैतान भी उसके आगे बेबस है, क्योंकि खुदावंद ऐसी मजबूत चट्टान और मजबूत किला, ऐसा फोर्ट है कि हमारी वो पनाह गह रहा। वो हर एक खुदावंद अपना रास्ता बनाना जानता है, वो हर एक पहाड़ को, हर एक मतलब जो कौम और बंदा जो भी उसकी मर्जी के मुताबिक नहीं चलता उसको वो गिराने की ताकत रखता है, जिस तरह उसने मतलब पहली सेंचुरी में रोमन गवर्नमेंट को गिराया, इसी तरह खुदावंद आगे भी सारी सारी गवर्नमेंट को गिराएगा जो उसकी मर्जी के मुताबिक नहीं चलती, सारी कौमों को अपनी तरफ मोड़ेगा। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि इस वक्त मतलब बहुत सारे लोगों पर खुदावंद के नूर, खुदावंद की रोशनी, खुदावंद के नूर की रोशनी चमक रही है, लोग रोशनी में आ रहे हैं, और हम इसी तरह मुसलसल दुआ करते रहेंगे ताकि वो खुदावंद जो है, खुदावंद उन सबको अपने नूर की रोशनी में लाए, उनको सबको अपनी निजात का तजुर्बा दे। अभी हमारे साथ मारिया है, मारिया प्रोबल ने हमें ज्वाइन किया, मैं उनसे कहूंगी कि वो खुदावंद की पेशकश में कोई गीत गाएं। जी मसीह में आप सबकी सलामती हो, आपकी भी सलामती हो, कदमों में मुझको तेरे मिलता करार है, कदमों में मुझको तेरे मिलता करार है, तू है खुदा कादिर, तू है खुदा कादिर, करता प्यार है, कदमों में मुझको तेरे
मिलता करार है कदमों में मुझको तेरे, मिलता करार है बाएं फैला के वो मुझे आवाज दे रहा है, बाहें फैला के वो मुझे आवाज दे रहा है, जिंदगी वो देखे मुझे पापों को ले रहा है, जिंदगी वो देखे मुझे पापों को ले रहा है, पापों को ले रहा है। सच्चा मसीहा मेरा जो वफादार है, सच्चा मसीहा मेरा जो वफादार है, तू है खुदा कादिर, तू है खुदा कादिर, करता प्यार है कदमों में मुझको तेरे, मिलता करार है कदमों में मुझको तेरे, मिलता करार है। वादा है उसका मेरे लिए तन्हा कभी न छोड़ूंगा, वादा है उसका मेरे लिए तन्हा कभी न छोड़ूंगा, तूफान जो आ जाए अगर नाता कभी न तोड़ूंगा, तूफान जो आ जाए अगर नाता कभी न तोड़ूंगा, नाता कभी न तोड़ूंगा, दुनिया की भीड़ में वो ही मेरा राजदार है, दुनिया की भीड़ में वो ही मेरा राजदार है। तू है खुदा कादिर, तू है खुदा कादिर, करता प्यार है कदमों में मुझको तेरे, मिलता करार है कदमों में मुझको तेरे, मिलता करार है, मिलता करार है, मिलता करार है। आमीन आमीन आमीन। हालेलुया, खुदावंद का शुक्र हो, क्योंकि उसी दुनिया में कोई ऐसा खुदावंद नहीं है जो हमें वो डीप पीस ले सके जो हमें खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से मिलता है, क्योंकि उसने खुद कहा है कि मैं लॉर्ड ऑफ सबत हूँ। सबत का मतलब मैंने पहले भी बताया है कि डीप पीस और डीप रेस्ट, डीप रेस्ट और डीप पीस, जिस चीज को मुकम्मल जो हो जाए और जिसको होना जरूरी नहीं है, जो मुकम्मल पीस है वो खुदावंद हमें देता है, कोई और नहीं। जब हम यीशु हम कितने भी इरिटेबल हों, कितने भी रेस्टलेस हों, और हमारी मतलब हम कितने भी डर में हों, खौफ में हों, जैसे ही हम यीशु का नाम लेते हैं, यीशु की तरफ आते हैं, उसे पीस मांगते हैं, हमारी जिंदगी इतनी शांत हो जाती, इतनी पीस में आ जाती है, और उसके कदमों में ही हमारा करार है, और उसी की तरफ से हमें पीस आता है, कोई और पीस नहीं दे सकता जो खुदावंद देता है, खुदावंद यीशु मसीह देता है, और वही है जो हमारी हर चीज की हर चीज को पे हमें फतह बख्शता है। हम उसकी हमद और सताइश करते हुए खुदावंद की प्रस्तुति में और बढ़ेंगे। मैं हमारी प्रभु से कहूंगी कि वो प्रस्तुति को जारी रखें। आज का कलाम पास्टर इरफान इरशाद बयान करेंगे, खुदावंद के कलाम की खिदमत करेंगे, तो आप वर्शिप को जारी रखें। आरिया प्रोबल, आप वर्शिप को जारी रखें। Bless the Lord, oh my soul. वो तो चले गए। Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship his holy name.
sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, worship his holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. The sun comes up, it's the new day dawning. आइए हम मुस्कान और यूनिका के साथ मिलकर खुदावंद की प्रस्तुति करेंगे. तब तक मैं ये गीत निकाल लूं जो मैं गा रही थी. मुस्कान, लगता है सबके नेटवर्क जैम हो गए हैं. आइए हम खुदावन के जिंदा जलाली नाम में हम इस नेट प्रॉब्लम को रिजॉल्व करते हैं. इसको इस इश्यू को हम यीशु के नाम से जला कर रखते हैं. लेट मीटिंग को स्मूथ एंड इफेक्टिव इन योर प्रेजेंस. खुदावन के जरूर वर्शिप करेंगे, खुदावन के नाम के इज्जत और जलाल देंगे. रूहे पाक चटनानु हिला दिंदाए दरिया वादे रुख परिता दिंदाए रूहे पाक चटाना नु हिला दिंदाए दरिया वादे रुख परिता दिंदाए दरिया वादे रुख परिता दिंदाए हालेलुया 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 पाक रूदा ना सामना कोई कर सकेया इदे नाल ना अज तक कोई लड़ सकेया इदे नाल ना अज तक कोई लड़ सकेया पाक रूदा ना सामना कोई कर सकेया इदे नाल ना अज तक कोई लड़ सकेया इदे नाल ना अज तक कोई लड़ सकेया वड्डे वड्डे शरीरा नु ਦਿੰਦਾ ਏ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੇ ਰੁੱਖ ਪਰ ਤਾ ਦਿੰਦਾ ਏ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੇ ਰੁੱਖ ਪਰ ਤਾ ਦਿੰਦਾ ਏ ਹਾਲੇਲੂਯਾ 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 ਅਬਲਿਸ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਨੀਆਂ ਸੱਚੀਆਂ ਭਾਵੇਂ ਲੈ ਜਾਵੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਕੰਧਾਂ ਉੱਚੀਆਂ ਭਾਵੇਂ ਲੈ ਜਾਵੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਕੰਧਾਂ ਉੱਚੀਆਂ ਇਬਲੀਸ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਨੀਆਂ ਕੱਚੀਆਂ ਭਾਵੇਂ ਲੈ ਜਾਵੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਕੰਧਾਂ ਉੱਚੀਆਂ ਭਾਵੇਂ ਲੈ ਜਾਵੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਕੰਧਾਂ ਉੱਚੀਆਂ ਪਾਕ ਰੂਹ ਇਹਨਾਂ ਕੰਧਾਂ ਨੂੰ ਹਟਾ ਦਿੰਦਾ ਏ दरियावां दे रुख पर ता देंदा ए हालेलुया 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 पावे दुश्मन दी रतिले बहुत सारे रुदी अग नाल सड़ जांदे सब सारे ਭਾਵੇਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਰਾਤੀਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਰੁਦੀ ਅੱਗ ਨਾਲ ਸੜ ਜਾਂਦੇ ਸਭ ਸਾਰੇ ਰੁਦੀ ਸੱਗ ਨਾਲ ਸੜ ਜਾਂਦੇ ਸਭ ਸਾਰੇ ਸਾੜ ਸੂੜ ਕੇ ਕਰਿਓ ਤਬਾਹ ਦਿੰਦਾ ਏ Hallelujah, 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 praise the Lord.
Hallelujah, praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Rulp. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Holy Spirit. हम खुदावन बाप और बेटे रूप उसकी वर्शिप करेंगे और उसके बाद हम खुदावन के कलाम के लिए कोर्स कहेंगे. फिर हमारे साथ पास्टर रशीद हैं, मैं उनसे कहूंगी कि वो खुदावन के कलाम के लिए दुआ करें. तो आइए हम खुदावन के कलाम के लिए कोर्स करें. खुदावन की खुदावन बाप और बेटे रूप उसकी वर्शिप करें. इन द डार्कनेस वी वर वेटिंग विदाउट होप विदाउट लाइट. Till from heaven you came running, there was mercy in your eye. Fulfilled the lion prophet, to a virgin came a word. From throne of endless glory, to a cradle in the dirt. Praise you, Father, praise you, Son. Praise you, Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise be forever to my King of kings. To reveal the kingdom coming, to reconcile the lost, to redeem the whole creation, you did not despise the cross. For even in your suffering, Jesus, you saw the other side. Knowing this was our salvation, our sake you, Jesus, died. Praise you, Jesus. Praise you, Son. Praise you, Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise be forever to my King of kings. Hallelujah, Father. Hallelujah, Son. Hallelujah, Spirit. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Holy Spirit. All the honors and the praise and the glory is your Lord Jesus Christ. And there's no other God who loves us so much, Lord. And Father, we continue to worship and praise your name. मैं मुस्कान से कहूंगी वो खुदावन के कलाम के लिए कोर्स कहें, फिर हम खुदावन के कलाम की तरफ पढ़ेंगे. आज हम द्वार कोर्स क्लाम की तरफ बढ़ेंगे और हम द्वार कोर्स गाएंगे. तेरे रूह से खुदावन खुदा, तेरे रूह से खुदावन खुदा. ये पहाड़ भी मैदान हो जाएगा, ये पहाड़ भी मैदान हो जाएगा. सहरा में भी एक बन जाएगा, सहरा में भी एक राह बन जाएगा. तेरे रूह से खुदावन खुदा, एक काम नया तू करेगा. बियाबान में दरिया बहेगा, एक काम नया तू करेगा. बियाबान में दरिया बहेगा, कुलदम भी सामने से हट जाएगा. कुलदम भी सामने
से हट जाएगा, सहरा में भी कहरा बन जाएगा, सहरा में भी कहरा बन जाएगा, तेरे रू से तेरे रू से तेरे रू से खुदावन खुदा आमीन। आमीन हालेलुया। प्रेज़ गॉड हालेलुया। आइए हम पास्टर रशीद के सामने के कलाम के लिए दुआ करेंगे। आज कलाम के खिदमत हमारे ब्रदर पास्टर इरफान अदा करेंगे। खुदा कदूस बहरबर के खालिक और मालिक यहोवा पाक खुदा, तेरा शुक्र तेरे नाम की तारीफ तेरे नाम की तमजीद करते हैं आसमानी खुदा, तेरे सर फजल के लिए प्यार के लिए तेरी दी हुई तमाम नेमतों बरकतों तमाम बख्शिशों के लिए खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं। बिलखसूस आसमानी खुदा आज के इस वक्त के लिए तुझको गुजारी करते हैं आसमानी खुदा, इन लम्हात के लिए तुझको गुजारी करते हैं जो तुमने हमारी जिंदगी में अता की आसमानी खुदा। वक्त था कि हमने तेरे नाम की वर्शिप की आसमानी खुदा, वक्त है तेरे कलाम का तेरी आवाज की, तेरी आवाज में कुदरत पाई जाती है आसमानी खुदा। आज शाम हमें सुनने वाले कान और समझने वाला दिल यीशु मसीह के नाम से अता कीजिएगा, ताकि आसमानी खुदा हम तेरे कलाम को जब सुने तो सौ गुना फैलाने वाले हों। तेरे खादम के लिए तेरे ममसू के लिए तेरे शुक्र गुजारी करता हूँ आसमानी खुदा, अपने बंदा के लब बन जाना उसके होंठ बन जाना, और आज रात उसे आसमान से वो थपाया हुआ कलाम यीशु मसीह के नाम से जारी सारी करना जो आज रात जिंदगियों की जरूरत है, जिंदगियों की नीड है यीशु मसीह के नाम से आसमानी खुदा, वो रूहानी गुजा यीशु नाम से जारी करना जो आज हमारे बदनों के लिए जरूरी है यीशु मसीह के नाम से आसमानी खुदा। आज रात बहुत सारी जिंदगियों की नौबत तौबा तक पहुंचे, क्योंकि खुदावंद आप किसी की हलाकत नहीं चाहते बल्कि आप चाहते हैं कि हम सब जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी, और कसरत की जिंदगी तेरा इकलौता बेटा यीशु मसीह। आसमानी खुदा आज शाम तेरे कलाम के वसीला से बहुत सारी जिंदगियों की नौबत तौबा तक पहुंचे यीशु मसीह के नाम से, ये सब कुछ मांगते रखा लेते हैं आमीन आमीन आमीन। आइए खुदा उनके कलाम को हम अपने दरमियान तालियों की गूंज में वेलकम करें, खुदा उनके बंदा के लिए उसकी बरकत और उसको भी हम खुदा उनके नाम में वेलकम करते हैं। खुदावन ने कहा है कि मुबारक है वो, हम उनको मुबारक कहते हैं। खुदावन यीशु मसीह ने कहा कि मुबारक है वो जो खुदा के नाम से आता है, हालेलुया के नाम से आता है, हालेलुया हालेलुया हालेलुया। मसीह यीशु के बाबरकत जिंदा जलाली उत्तम और कादर नाम में आप सबकी सलामती हो। आपकी भी सलामती हो, आपकी भी सलामती हो, खुदावंद बरकत दे। आज के लिए जी आज के लिए खुदावंद के पाक कलाम में से जिस टॉपिक को आज मैं आप लोगों के साथ बयान करने की जसारत कर रहा हूं, मैं समझता हूं कि दौरे हाजिर में हर फर्द बशर और बेखसूस जितने ये दावेदार हैं कि वो खुदा यीशु मसीह के शागिर्द और उस सलीब को उठाकर उसके पीछे हो लिए हैं, ये उनके लिए खास तौर पर इस बात को रुशनास करवाएगा कि आया वो खुदावन यीशु मसीह के शागिर्द हैं, आया वो सलीब उठाकर उसके पीछे हो लिए हैं या नहीं। आज के लिए हमारा ध्यान ज्ञान और बिलखसूस आज जो हवाला है उसके ऊपर हम अपनी तवज्जो मरकूज रखें। तो आज हमारी जिंदगी का टर्निंग पॉइंट भी इस कलाम के वसीला से हो सकता है। लुका की अंजील, खुदा यीशु मसीह का अंजीली बयान, आए खुदा के कलाम से देखें उसका
14वां बाब लूक गॉस्पल ऑफ लूक चैप्टर 14 वर्स 26 टू 33 और खुदा की कलाम में लिखा है अगर कोई मेरे पास आए और अपने बाप और माँ और बीवी और बच्चों और भाइयों और बहनों बल्कि अपनी जान से भी दुश्मनी ना करे तो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। जो कोई अपनी स्लीप उठाकर मेरे पीछे ना आए वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। क्योंकि तुम में ऐसा कौन है कि जब वो एक बुर्ज बनाना चाहे तो पहले बैठकर लागत का हिसाब ना करे, ना लेकर आया हिसाब ना कर ले कि आया मेरे पास उसके तैयार करने का सामान है या नहीं। ऐसा ना हो कि जब न्यू डालकर तैयार ना कर सके तो सब देखने वाले ये कहकर उस पर हंसना शुरू करें कि इस शख्स ने हमारे शुरू तो की मगर तकमील ना कर सका। या कौन ऐसा बादशाह है जो दूसरे बादशाह से लड़ने जाता हो और पहले बैठ कर मशवरा ना कर ले कि आया मैं 10,000 से मुकाबला कर सकता हूं या नहीं, जो 20,000 लेकर मुझ पर चढ़ा आता है। नहीं तो जब वो हनूज दूर ही है एलची भेज कर शरायत सुला की दरख्वास्त करेगा। बस इसी तरह तुम में से जो कोई अपना सब कुछ तरक ना करे वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। पाकलाम का पढ़ा सुना समझा और बिलखसूस कबूल किया जाना हम सब के लिए बड़ी बरकत रहनमाई और नजात का बाइस ठहरे। आमीन। मैं यहाँ गॉस्पल ऑफ लूक का इंट्रोडक्शन करवाना चाहूंगा। लुका की मार्फत अंजील यीशु मसीह को दो सूरतों में पेश करती है। अव्वल ये कि वो इसराइल का मुनज्जी है और दौम ये कि वो सारे लोगों का मुनज्जी है। लुका बयान करता है कि खुदावन के रूह ने यीशु को बुलाया कि गरीबों को खुशखबरी की मुनादी सुनाए। ये अंजील सारे लोगों के लिए फिक्र से भरी हुई है जिनकी तरह तरह की जरूरतें हैं। मेरे अजीजों, हमें बहुत सारे लोग इस बात का दावा करते हैं और बिलखसूस कल जब हम मुझे खुदावन ने मौका प्रदान किया, मैं चर्च में प्रीच कर रहा था कल शाम, तो वहां मैंने यही सवाल लोगों से किया, कितने लोगों के पास ये गारंटी है और कितने लोग ये दावा करते हैं कि वो खुदावन यीशु मसीह के शागिर्द हैं और सलीब उठाकर उसके पीछे हो लिए हैं। तो यकीन मानिए, वहां बैठे हुए मेरे पासवान दोस्तों ने भी अपने हाथों को झुकाए रखा और मैं इस बात के लिए बड़ा शुक्रगुजार हूं कि खुदा ने उस कलाम के वसीला से उनकी जिंदगियों को भी तब्दील किया और आज हम सबों की जिंदगियों को भी इस कलाम के वसीला से खुदावन तब्दील करना जानता है। हालेलुया। इस हवाला में जो आप लोगों के लिए पढ़ा गया, इसमें 3 दफा खुदावन यीशु मसीह ने कहा कि तुम मेरे शागिर्द नहीं हो सकते। इसकी 26 आयत, इसकी 27 आयत और इसकी 33 आयत, इन 3 आयत में कहा गया कि शागिर्द नहीं हो सकता, मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। और अगर इन रीजंस को देखें कि हम अगर खुदावन यीशु मसीह के शागिर्द होने के दावेदार हैं तो उसके लिए हमें क्या जरूरी है। इसकी 26वीं आयत को मैं आप लोगों के लिए दोबारा पढ़ना चाहूंगा। अगर कोई मेरे पास आए, पहली बात है खुदावन यीशु मसीह के पास जाना और दूसरी बात अपने बाप अपनी मां बीवी बच्चों भाइयों बहनों और इनसे बढ़कर अपनी जान से भी दुश्मनी करना। हमें से बहुत सारे लोग जो ये दावा करते हैं कि वो खुदा यीशु मसीह के शागिर्द हैं, लेकिन वो
खुदावंद यीशु मसीह के नाम के शागिर्द बनते हैं। खुदा की खिदमत और बेखसूस खुदा के साथ चलने के लिए ये पासवानों के लिए भी एक खूबसूरत रहनुमाई है। तीन स्टेप्स हैं जो उनकी मिनिस्ट्री में उनको उनकी उनको हेल्प करते हैं और तीन दर्जे हैं जिनको उन्होंने अपनी खिदमत में जिन पर नजर सानी करनी है। पहला दर्जा ये है कि सबसे अव्वल उन्हें दर्जा खुदावंद यीशु मसीह को देना है, उसके बाद उनका कुंबा, उनका खानदान, उनकी बीवी बच्चे, उनके वालदैन, उनके बहन भाई, और तीसरे नंबर पर कलीसिया। याद रखिए, अगर आप खुदावंद यीशु मसीह को दूसरा दर्जा दें या तीसरा दर्जा दें और चर्च को अव्वल दर्जा दें या चर्च से बढ़कर खानदान को अव्वल दर्जा दें, तो ये आप जो खुदावंद यीशु मसीह के डिसाइपल होने के दावादार हैं, दर हकीकत में आप उस रूल को तोड़ते हैं। सबसे पहला काम खुदावंद यीशु मसीह की डिसाइपलशिप में जो करना है, आपने अव्वल दर्जा खुदावंद यीशु मसीह को देना है और उसके बाद आपको इस खिदमत को सरंजाम देने के लिए अपने खानदान को सेकंड नंबर पे और उसके बाद चर्च को, ये मिनिस्ट्री को रन करने का एक खूबसूरत सिनेरियो है। हम में से बहुत सारे लोग जो खुदावंद यीशु मसीह के दावेदार हैं कि उसके शागिर्द हैं, लेकिन वो अपने मां बाप, अपने बीवी और बच्चों, भाई बहनों, यहां तक कि वो अपनी जान को भी अजीज रखते हैं, लेकिन वो खुदावंद का कलाम बताता है कि अगर कोई मेरे पास आए और अपने बाप और माँ और बीवी और बच्चों और भाइयों और बहनों, बल्कि अपनी जान से भी दुश्मनी ना करे, तो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। अगर आप खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द बनना चाहते हैं, तो अपने खानदान, अपने वालदैन, अपने बीवी बच्चों, अपने बहन भाइयों और अपनी जान से भी बढ़कर अगर आपको किसी चीज को नंबर वन और नंबर वन दर्जा देना है, नंबर वन रखना है, अपनी सब चीजों से आगे रखना है, तो वो खुदावंद यीशु मसीह है। दूसरा काम जो करना है वो बहुत डिफिकल्ट काम है। जो कोई अपनी सलीब उठाकर मेरे पीछे ना आए, वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। बहुत सारे लोग जो खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द होने का दावा करते हैं, लेकिन वो अपनी सलीब उठाकर उसके पीछे नहीं चलते। याद रखिए, खुदावंद यीशु मसीह आपको ये नहीं कह रहे कि आप गले में बड़े बड़े क्रॉस लॉकेट्स में हैंग करके वो पहने, इसका मतलब है कि आपने क्रॉस उठाई हुई है, या लकड़ी की आप 4 से 5 फुट की क्रॉस बनाएं और उसको अपने कंधे पर हैंग करें और आप जिस जगह भी प्रीचिंग के लिए जाएं उसको आप उठा कर जाएं। नो, सलीब नाम है क्राइसिस का, सलीब नाम है ट्रायल्स का, टेम्पटेशन का, सलीब नाम है एजा रसानिया उठाने का, सलीब नाम है खुदा की खातर आपको एजा रसानिया और धुदकारे जाएंगे उन चीजों को बर्दाश्त करने का और मसीह के साथ साबत कदम रहने का। मैं यहां आप सब अपने बहन भाइयों, बुजुर्गों, बच्चों, अजीजों को एक बात बताना चाहता हूं कि जब हम खुदावंद यीशु मसीह के डिसाइपल्स पर, शागिर्दों पर नजर दौड़ाते हैं, तो उसमें सिवाय योहन्ना के करीब सारे शागिर्द शहीद हुए। किसी को तो तेल के कड़ाहे में फेंका गया,
किसी का सर कम कर दिया गया, किसी को संसार किया गया, किसी को तरह तरह की एजा रसानियां दी गई, सवाए योहन्ना के जो जो जो, जो तबाई मौत जिस पर वो कुपजीर हुई, बाकी तमाम जो शागिर्द थे उनको शहीद किया गया, लेकिन उन्होंने खुदावंद का इनकार नहीं किया। मेरे अजीजों, हम में बहुत सारे लोग खुशी खुशी खुदावंद यीशु मसीह को अपना नजात दहिंदा कबूल करते हैं, उसकी शागिर्दियत में कदम रखते हैं, और महीना 15 दिन 20 दिन या 6 महीने साल बामुश्किल चलेंगे, और उसके बाद वो दोबारा से अपने लालच, अपने आशाइशात और जमीनी सहूलियात के लिए वो खुदावंद यीशु मसीह का इनकार करेंगे। मैं यहां बात आपको बताना चाहता हूं कि खुदावंद यीशु मसीह की शागिर्दियत में दाखिल होना ये कोई आम काम नहीं है, ये ऐसा काम नहीं है कि आप खुदावंद यीशु मसीह को शागिर्द और उसके शागिर्द होने के लिए अपने आप को तैयार करें और उस मुनज्जी दो आलम को अपना नजात दहिंदा कबूल करें, और इसके बाद आपकी जिंदगी जो है वो सिर्फ सुखों से भरी रहेगी, नहीं, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द होना दरअसल इब्लीस को चैलेंज करना है, और इब्लीस को जब आप चैलेंज करते हैं तो आप इस बात के लिए भी तैयार हो जाते हैं कि जिस तरह मेरे मुनज्जी ने दुख उठाए, मुसीबतें उठाई और अपने खुदा बाप का वफादार रहा, हम भी इसी तरह वफादारी के साथ उसकी खिदमत और उसकी डिसाइपलशिप में चलेंगे। बहुत सारे ऐसे डिसाइपल्स बनने के दावेदार जो गैर इक्वाम और दूसरे लोगों की तरफ से जिनको सहूलियात या आसाइशात का लालच दिया जाता है और वो उसका इनकार कर देते हैं। बहुत सारी ऐसे लोग भी मैंने देखे हैं जो खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द होने का दावादार होते हैं और जो उनके अजीज होते हैं, जो उनके स्टैंडर्ड की तरह ही होते हैं, जिनके सर्कमस्टांसेस बहुत अच्छे होते हैं, वो उन्हीं की मदद करते हैं, लेकिन जो दूसरे गिरे हुए धुतकारे हुए लोग हैं उनको अपलिफ्ट नहीं करते। मेरे अजीजों, तो हमने सबसे पहला काम जो करना है, याद रखिए, अगर हम खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द बनना चाहते हैं तो शागिर्द बनने की हमें कीमत भी चुकानी पड़ेगी। पहले अपने खुदी का इनकार करना पड़ेगा, पहले अपने अंदर से हर एक किस्म की बदी का दूर करना पड़ेगा, हर एक किस्म की नफरत को दूर करना पड़ेगा। मैंने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं कि जो खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द होने के दावेदार होते हैं, बाइबल को प्रीच करते हैं, लेकिन उनके अपने सगे भाई के साथ दुश्मनी होती है, उसको बुलाते नहीं है, उनके साथ बोल बचन उनका बिल्कुल बंद होता है। याद रखिए, जब हम खुदा के कलाम की खिदमत के लिए जाते हैं, खुदावंद यीशु मसीह के अम्बेसडर्स बनते हैं, खुदावंद यीशु मसीह के डिसाइपल बनते हैं, तो हमारे अंदर से हर एक किस्म की नफरत, हमारे अंदर से हर एक किस्म का बोगस, हर एक किस्म का लालच, हर एक किस्म का हसद हमारे जिंदगियों में नहीं होना चाहिए। हम में से बहुत सारे लोग जब खुदावंद यीशु मसीह की डिसाइपलशिप में दाखिल होते हैं, अपने वालदैन की, अपने माँ बाप की, बीवी बच्चों की, भाइयों बहनों की वो फिक्र करना शुरू कर देते हैं। यहां मैं एक हवाला आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, गॉस्पल ऑफ मैथ्यू चैप्टर 6:33-34, उसकी 33वीं आयत में लिखा है, बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो तो ये सब चीजें भी तुमको मिल जाएंगी। हम यहां तक ही रुके रहते हैं, लेकिन 34वीं वर्स इस बात को समझने में हमारी रहनुमाई करती है
बस कल के लिए फिक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए फिक्र कर लेगा, आज के लिए आज का ही दुख काफी है। याद रखिए खुदावंद के साथ चलना, खुदावंद यीशु मसीह की शागिर्दियत में दाखिल होना कोई आसान काम नहीं है। ये यूं समझ लीजिए कि कांटों की सेज है, हर एक लम्हा पर आपको नई मुसीबत, नई एजा रसानी, नए दुख के लिए तैयार रहना है। लेकिन याद रखिए जब खुदावंद यीशु मसीह उस सलीब को लेकर चले, उन्होंने हमें भी नमूना दिया कि हमने भी दुखों और मुसीबतों में, इज़ा रसानियों में साबित कदम रहना है। मेरे अजीजों, इस शागिर्दियत की कीमत हमें अपने हसद को, अपने लालच को, अपने नफरत को, अपनी खुदूरत को, अपने सब कुछ तरक करके अपना जीवन खुदावंद को देने की जरूरत है। और जब हम अपना सब कुछ खुदावंद को देते हैं तो फिर खुदावंद की मोहब्बत में हम भरे रहते हैं। यहां मैं खुदा के बंदा साधु सुंदर सिंह स्वामी के बारे में भी बताना चाहूंगा। उनके बारे में मशहूर है, अगर हम उनके बायोग्राफी के बारे में स्टडी किया हो तो वो खिदमत के लिए जाते और अमूमन उनके पांव में जूता तक नहीं होता था। रेगिस्तानों में, बर्फानी इलाकों में वो पैदल चलते और उनके जो पैर थे वो इस कदर जख्मी होते थे, इस कदर उन पर छाले निकले होते, जख्म निकले होते, उनसे खून टपक रहा होता। वो अपने जख्मों की नहीं बल्कि खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द होने पर फख्र करते और बाइबल को प्रीच करते रहते थे। हम में से बहुत सारे लोग जब तक वो खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द होने के दावेदार होते हैं और वो जब तक उनकी जो लग्जरी थिंग्स जो हैं वो रेडी ना हो, वो खुदा के कलाम की खिदमत के लिए नहीं जाते। खुदा का बंदा रेड एंड बोंकी वो खुदा की खिदमत के लिए अफ्रीका में गए और अफ्रीका में जैसे एंटर हुए उन्होंने गिटार पर वर्शिपिंग इंग्लिश में शुरू कर दी। और अगर हम अफ्रीका के मुतल्लक जानते हैं तो अफ्रीका में दुनिया के मुख्तलिफ लोग आबाद हैं जिनकी लैंग्वेजेस मुख्तलिफ हैं। वहां ऐसे मच्छर पाए जाते हैं जब काट ले तो इंसान फौरन हलाक हो जाते हैं। वहां जंगली जानवर तरह तरह की किस्मों के पाए जाते हैं, लेकिन उस खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द ने, उस खुदावंद यीशु मसीह के डिसाइपल ने इन सारी चीजों को एक तरफ करके खुदावंद यीशु मसीह को अपने आगे आगे रखकर खुदावंद यीशु मसीह के हुक्म इलाही की तकमील की और खुदा के कलाम की खिदमत के लिए वहां गया। वहां मुख्तलिफ लोग उसको इंग्लिश में प्रस्तुत करते हुए सुनते और उनको जुबान समझना आती। फिर एक शख्स दूर से उस पर निगाह की रेड एंड बोंकी पर और उनके पास क्या और उनसे कहता, मैं जानता हूं आप इंग्लिश में प्रस्तुत कर रहे हैं, मैं आपका साथ देना चाहता हूं कि इस मुल्क में आप प्रीचिंग की घर से आए हैं, मैं आपकी मदद करना चाहता हूं कि आप इंग्लिश में प्रीच करेंगे और मैं यहां काफी अरसे से इस इलाका में आबाद हूं, अफ्रीका में आबाद हूं और अफ्रीका की जुबाने काफी मुझे आती हैं, जो आप इंग्लिश में प्रीच करेंगे उनको मैं अफ्रीकन लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करूंगा ताकि यहाँ लोगों तक खुदा का कलाम पहुंचे। मेरे अजीजों, जब हम खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द बन जाते हैं तो हमें किसी चीज की फिक्र करने की जरूरत नहीं है। जिस तरह मैं तीन आयात के बारे में बताया,
आयत लुका चैप्टर 14 वर्स 26 27 एंड 33 इन तीनों आयत में खुदावन्द यीशु मसीह ने क्यों कहा कि मेरे शागिर्द मेरा शागिर्द नहीं हो सकता, क्यों? जब तक जो अपने माँ बाप, अपने बहन भाई, अपने बीवी बच्चों और बल्कि इनसे भी बढ़कर अगर अपनी जान से भी दुश्मनी ना करे वो खुदावन्द यीशु मसीह का शागिर्द नहीं हो सकता, पहली चीज। दूसरी चीज, जो अपनी स्लीप उठाकर खुदावन्द यीशु मसीह के पीछे ना चले। याद रखिए, आपने जो स्लीप उठाई हुई है वो क्राइसिस, ट्रायल्स और टेम्पटेशंस की सूरत में है। हर रोज आप मसीहत में बढ़ते चले जाते हैं, हर रोज नया चैलेंज आपको दबोचने की कोशिश करता है और आप हर रोज बढ़ते चले जाते हैं ईमान में लबरेज होकर। और इसकी 33 वर्ष को अगर पढ़े, लिखा के पास, इसी तरह तुम में से जो कोई अपना सब कुछ तरक ना करे वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। यहां मैं एक और बात आपको बताना चाहूंगा, हम में से बहुत सारे लोग खुशी खुशी से खुदावन्द की खिदमत करना चाहते हैं लेकिन उनको ये नहीं पता होता, इट्स नॉट अ जॉब, इट्स नॉट अ इजी जॉब, और ये बुलाहट के बगैर खिदमत नहीं की जाती। मेरे अजीजों, मैं आपको बताता चलूं कि जब तक हमें पता नहीं होता कि हमने फ्लाम बिल्डिंग जो है उसको, उसकी कंस्ट्रक्शन करवानी है, उसका हम एस्टिमेटेड कॉस्ट का अंदाजा नहीं लगाते, तखमीना उसका नहीं लगाते, हम उसको कंस्ट्रक्ट नहीं कर सकते। इसी तरह याद रखिए, मैं इनकरेज करना चाहता हूं अपने उन बहन भाइयों, उन अजीजों, अपने दोस्तों, अपने बुजुर्गों, अपनी बेटियों, अपने भाइयों, अपनी बहनों को जो इस खिदमत में सरगर्म है, खुदावन्द यीशु मसीह के शागिर्द शागिर्दियत में जो दाखिल हो चुके हैं, कि आप ईमान में लबरेज रहे। और आपको मैं बताना चाहता हूं, बेशक ये इजी जॉब नहीं है, ये इजी काम नहीं है मेरे अजीजों, ये कांटों की सेज की मानिंद है। और आप अगर हर मकाम पर गिरते हैं, हर मकाम पर अगर आप इज़ा रसानी, ठोकरें आपकी जिंदगी में आती हैं, तो आपने ईमान में बढ़ते चले जाना है, ईमान में खड़े रहना है, क्योंकि आपकी तमाम मुश्किलों, तमाम परेशानियों, ट्रायल्स, टेम्पटेशंस में आपका खुदावंद मनजी, खुदावंद यीशु मसीह आपके साथ साथ रहता है। हालेलुया। और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो अपना सब कुछ तरक नहीं करते। एक शख्स खुदावन्द यीशु मसीह के पास आता और वो कहता है कि मैं क्या करूं साहेब कि मैं हमेशा की जिंदगी पाऊं। और खुदावन्द यीशु मसीह उसके बारे में सब कुछ जानते थे, क्योंकि वो शरीयत पर अमल करता, वो रोजा रखता और लोगों की हेल्प करता, और जो शरीयत के रूल्स, रेगुलेशंस, लॉज थे वो उनको फॉलो करता था। लेकिन खुदावन्द यीशु मसीह ने जवाब दिया कि अपना माल गरीबों को दे दे। मेरे अजीजों, हम में से बहुत सारे लोग हैं जो अपना सब कुछ तरक नहीं करना चाहते। वो समझते हैं कि यहाँ हम खुदावन्द यीशु मसीह के शागिर्द तो बन चुके हैं, लेकिन हमारे पास अगर गाड़ी ना रही तो हमारा क्या बनेगा, हमारे पास अगर घर बार ना रहा तो क्या बनेगा? क्योंकि वो इस शागिर्द होने दार तो होते हैं, लेकिन उस हमेशा की जिंदगी में दाखिल होने पर उनकी निगाहें, उनकी सोच नहीं टिकती। और जब तक आप अपना सब कुछ तरक नहीं करते, आप खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द नहीं हो सकते। मैं आप सब लोगों को इनकरेज करूंगा कि आपको इस शागिर्दियत की कीमत चुकानी पड़ेगी, वो इस सूरत में चुकानी पड़ेगी कि आप खुदावंद यीशु मसीह को अपने सब कामों से ज्यादा, अपने हर एक काम से अव्वल दर्जा दें, अपनी खिदमत में खुदावंद यीशु मसीह को सबसे नंबर वन रखें। और जब आप खुदावंद यीशु मसीह को नंबर वन रखेंगे तो आपकी खिदमत ग्रूम होगी, आपकी खिदमत जो है वो बढ़ती चली जाएगी। और याद रखिए, आप अपने माँ बाप, अपने बीवी बच्चों, अपने बहन भाई और यहाँ कि अगर अपनी जान से भी दुश्मनी ना करे तो आप खुदावन्द यीशु मसीह के शागिर्द नहीं बन सकते।
पहला काम, और दूसरा काम अपनी स्लीप उठाकर उसके पीछे चलना, उसके पीछे हो लेना। जब तक आप इसके लिए भी तैयार नहीं होते, आप खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द नहीं बन सकते। और जब तक आप अपना सब कुछ तर्क नहीं करते, आप खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द नहीं बन सकते। जिस तरह मैंने पहले बयान किया कि खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों पर अगर निगाह करें तो खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द जो थे वो शागिर्द उनमें से करीब यूहन्ना के अलावा तमाम शागिर्द जो थे उन्हें शहीद किया गया। सिर्फ वाहिद शागिर्द यूहन्ना था जो जिस पर तबई मौत वकूअ पज़ीर हुई। याद रखिए, इट्स नॉट अ इजी जॉब। फैसला आपके हाथ में है, क्या आप खुदावंद यीशु मसीह का शागिर्द बनना चाहते हैं? अगर बनना चाहते हैं तो इस प्लेटफॉर्म के तवस्से से आपको एल्टर कॉल दी जाती है कि अपना सब कुछ तर्क कीजिए और अपनी सलीब को उठाकर उसके पीछे हो लीजिए। अपनी जान से दुश्मनी रखना शुरू कर दीजिए। अपने माँ बाप, बीवी, बच्चों, बहन भाइयों, इन सबसे उत्तम दर्जा खुदावंद को देना शुरू कर दीजिए। और याद रखिए, आपकी जिंदगी में ट्रायल्स, टेम्पटेशन, मुश्किलात, हालात और आप पर ऐसा रसानियां भी आपको बर्दाश्त करनी पड़ेंगी। आप इसके लिए भी अपने आप को तैयार रखिए। अगर आप वाकई ही खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द नहीं थे तो आज का कलाम आपको आपकी रहनुमाई करेगा, क्योंकि खुदावंद के कलाम ज़बूर 119 और उसकी 105 आयत में लिखा हुआ है, खुदावंद का कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और राहों के लिए रोशनी है। मेरे भाई, मेरी बहन, अगर आप अब तक गुमराही में थे कि आप खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द या शागिर्दा कहलाते रहे हैं, तो आज खुदा के कलाम की रोशनी जो आप पर चमकी है, इसमें चंद सेकंड के लिए, चंद लम्हों के लिए आप खुद को जरूर टटोलिएगा, खुद को जरूर देखिएगा कि क्या वाकया ही आप खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द या शागिर्दा थी। अगर नहीं थे तो आज खुदावंद ने मौका फ्राहम किया है कि आप दुनिया की सारी फिक्रों, सोचों को तरक करें, खुदावंद यीशु मसीह को नजात दहिंदा कबूल करें, उसकी शागिर्दियत में दाखिल हों, अपना सब कुछ तरक करें, उस सलीब को उठा लीजिए, अपने तमाम बातों से सादा अव्वल दर्जा खुदावंद यीशु मसीह को देना शुरू कीजिए। आज के कलाम के वसीला से खुदावंद हम सबको बड़ी बरकत दे और 2022 से लेकर अब के जिंदगी के जितने हमारे आयाम, दिन, घंटे, महीने और साल गुजरे, वो खुदावंद यीशु मसीह की शागिर्दियत में गुजरे और हम इस सलीब को लेकर हम खुदावंद यीशु मसीह के फतह के झंडे गाड़ते रहें और उसके इश्तहारात पूरी दुनिया में बांटते रहें और चर्चा करते रहें कि हमारा खुदावंद यीशु मसीह जिंदा है, जिसकी खबर आज भी खाली है। यीशु मसीह के नाम में खुदावंद आज के कलाम के वसीला से आप सबको बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। आप दुआ भी करें खुदावंद के कलाम की बरकत के लिए। इरफान भाई, आप दुआ भी करें खुदावंद के कलाम की बरकत के लिए। जी, दुआ भी करें। हां जी, आप खुदावंद के कलाम के लिए हुजूर झुकते, तेरी शुक्र गुजारी करते खुदावंद, क्योंकि तू मुबारक, तू भला, तू कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। अब आप हमें से बहुत सारे और लोग, बहुत सारे बहन भाई जो इस बात के लिए दावा करते हैं कि वो खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द हैं, लेकिन उन्होंने इस सलीब को नहीं उठाया। वो अभी तक अपनी ईगो, अपने गरूर, अपने तकब्बर में, अपनी दौलत में, अपने घमंड में, अपने लालच में और अपनी फिक्रों और सोचों में जिंदगी गुजार रहे हैं। वो इस बात से बेफिक्र हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का शागिर्द होना दरअसल ब्लीस को चैलेंज करना है और इस शागिर्दियत में उनको ऐसा रसाने और टेम्पटेशंस और ट्रायल्स बर्दाश्त करने पड़ेंगे। अब आप जितने भी कान इस कलाम के शिनवा हुए, आज उनके दिलों पर गहरी जरब लगे और इस कलाम के वसीला से उनकी जिंदगियां तब्दील हों और वो तमाम
طور سے اپنے آپ کو تیرے حضور سرینڈر کریں اور تجھے اے باپ تیرے حضور جھک کر وہ تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں تاکہ وہ اس کی شاگردیت میں داخل ہوں اور جب اس کے شاگرد بنے تو خداوند بتھیری زندگیوں کو تجھے اچھے چوپان کے قریب لانے کا سبب بن سکیں۔ اے باپ تو اپنے کلام کے وسیلہ سے خداوند تمہاری کانٹ چھانٹ کرتا ہے آج کا کلام خداوند جتنے بھی لوگوں نے سنا اور بالخصوص ان خانوں نے جنہوں نے غور اور توجہ اور لگن سے سنا خداوند آج کا کلام ان کی زندگیوں میں ایک گہری ضرب لگائے تاکہ ہر ایک قسم کا ان کا ایگو غرور تکبر گھمانڈ یسو کے نام سے نیست ہو اور وہ حقیقی معنوں میں تیرے بیٹے یسو مسیح ناصری کے شاگرد بنے اور بے شمار لوگوں کی نجات کا باعث بن سکیں۔ میں التجا کرتا ہوں ان تمام زندگیوں کو اپنے کلام کے وسیلہ سے سنبھالنا یسو مسیح کے نام سے، آمین آمین آمین۔ ہاں بے شک ہمیں خداوند کی ڈسائپلشپ اتنی ایزی نہیں ہے، کیونکہ جب ہم جیسے بھائی نے کہا کہ جیسے جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو ہم اپنے آپ سینہ کھول کے خود شیطان کو ویلکم کرتے ہیں کہ آ ہم پوزما اور اب ہم ہمیں ٹرائلز میں ڈال، کیونکہ یہ کوئی ایزی نہیں ہے، واقعی ایزی نہیں ہے، کیونکہ وہ ڈسائپلشپ نہیں ہے جس میں یسوع مسیح نہیں ہے، کیونکہ یسوع مسیح ہی ہیڈ ہے، وہی ہیڈ ہے چرچ کا، وہی ہماری باڈی کا ہیڈ یسوع مسیح ہے۔ تو یسوع مسیح نہیں ہے اور ہم اس پہ امیٹیٹ نہیں کرتے جس طرح اس نے زمین پر آ کر ہمیں بتایا کہ ہم کس طرح خداوند کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہیں اور کس طرح ہم خداوند کی جو کنگڈم آف ہیون ہے زمین پر لا سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہمیں یسوع کو دیکھنا ہے، کیونکہ وہ ایک لیونگ سیکریفائس بن کر زمین پر آیا، تو ہمیں بھی اسی طرح ہی ہر روز ہر لمحہ ہمیں روحانی جنگ میں تیار رہنا چاہیے، کیونکہ ہماری جنگ روحانی جنگ ہے اور شیطان کے ساتھ ہے۔ یہ مطلب کوئی ایسی جنگ نہیں ہے زمین پہ جو مطلب کہ حکومتوں کی جنگ ہے، یہ آسمانی جنگ ہے، یہ روحانی جنگ ہے۔ روحانی جنگ کے لیے ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے، لیکن خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ خداوند کا روح قدس ہمارے ساتھ ہے جو ہمارا گارڈین ہے، ہمارا ٹیچر ہے، اور وہ جو ہمیں سنبھالتا ہے اور ہمیں قوت دیتا ہے، مسیح یسوع مسیح کے نام میں ہمیں قوت دیتا ہے، ہمت دیتا ہے، طاقت دیتا ہے، توانائی دیتا ہے ہر روحانی جنگ کو لڑنے کے لیے۔ تو ہمیں ایز اے لیونگ سیکریفائس جو ہے زمین پہ رہنا ہے، کیونکہ ہم زمین پر آسائشیں لینے کے لیے نہیں آئے، آرام لینے کے لیے نہیں آئے، بلکہ ہم شیطان کے اس سارے کام کو تباہ و برباد کرنے کے لیے، خداوند نے تو کر دیا، لیکن ہم اس کے ڈسائپلشپ ہو کے اسی طرح ہم نے شیطان کو بھی اوور کم کرنا ہوتا ہے۔ تو خداوند کا کلام بہت اچھا تھا آج، اور مجھے مطلب بہت برکت ملی اسے، اور میں امید کرتی ہوں کہ سب کو اس کلام سے برکت ملے گی۔